हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आर के मीणा आपके अपने यूट्यूब चैनल आर के एम टेक इन्फो पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की टाइप टेस्ट कैसे होता है, क्या इसके नियम और नियमावली होती है, इसकी संपूर्ण सटीक जानकारी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक पूरा देखें। सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के 3 चरण थे, जिसमें पहला चरण लिखित परीक्षा आपकी हो चुकी है, दूसरा चरण टाइप टेस्ट और तीसरे चरण में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। उसके बाद अंतिम व फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा और आपको सूचना सहायक पद पर ज्वाइनिंग दी जाएगी। दोस्तों, टाइप टेस्ट हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होगा और इसके लिए आपको 15-15 मिनट का समय दिया जाएगा। साथ ही इसमें किसी प्रकार के अंक प्रदान नहीं किए जाएंगे, आपको केवल टाइप टेस्ट पास करना है। आपकी फाइनल मेरिट जो आपके लिखित परीक्षा हुई है उसी के अंकों पर बनेगी और उसी के अंकों के आधार पर आपकी फाइनल कट ऑफ रहेगी। साथियों, केवल उन अभ्यर्थियों का कंप्यूटर मशीन व हिंदी अंग्रेजी भाषाओं में गति परीक्षण लिया जाएगा, यानी टाइप टेस्ट लिया जाएगा, जो परीक्षा भाग फर्स्ट में यानी जो लिखित परीक्षा हुई थी उसके भाग सेकंड में प्रविष्ट किए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या विज्ञापित रिक्तियों के वर्गवार 3 गुना अभ्यर्थियों को टाइप टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट बहुत जल्दी आने वाला है, इसलिए आपके पास टाइप के लिए ज़्यादा समय नहीं बचेगा। दोस्तों, रिजल्ट के लगभग 1 महीने के अंदर अंदर आपकी टाइप टेस्ट हो जाएगी। तो ये मान के चलिए 15 मार्च से पहले पहले आपका टाइप टेस्ट हो जाएगा। इसलिए जिन अभ्यर्थियों की संभावित कट ऑफ के लगभग परसेंटेज बन रही है उनको टाइप टेस्ट शुरू कर देनी चाहिए। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा सूचना सहायक भर्ती परीक्षा 2018 में टाइप टेस्ट के लिए क्या दिशा निर्देश और नियमावली जारी की गई थी उसके बारे में इस वीडियो में बता रहे हैं। साथ ही ये कि ये नियम नियमावली आपके आने वाले सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के टाइप टेस्ट में रहेगी, इसलिए इसको विस्तृत रूप से आप दिशा निर्देशों को ध्यानपूर्वक अभी समझ लें। यह आपके लिए टाइप टेस्ट में बहुत ही लाभदायक होने वाले हैं। टाइप टेस्ट के सामान्य दिशा निर्देश। दोस्तों, ये सामान्य दिशा निर्देश 2 भाग में है, ए और ब। ए भाग में है नंबर 1, अभ्यर्थी टाइप टेस्ट शुरू होने से पूर्व लगभग 1.5 घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र पर आवश्यक रूप से पहुंच जाए। नंबर 2, टाइप टेस्ट के संबंध में दिशा निर्देश व प्रायोगिक टेस्ट विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा, यानी इसकी विस्तृत दिशा निर्देश और टाइप टेस्ट का किस प्रकार का फॉर्मेट होता है वैसा टूल आपको विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जाएगा। नंबर 3, परीक्षा केंद्र के मुख्य द्वार पर आपका प्रवेश पत्र जांचा जाएगा, जिसकी गहनता से जांच की जाएगी। प्रवेश पत्र जांच के पश्चात आपको बायोमेट्रिक कैप्चर के पश्चात तस्वीर रिकॉर्ड करने पर आपको परीक्षा हॉल में प्रवेश दिया जाएगा। नंबर 5, परीक्षा हॉल में परीक्षक आपकी उपस्थिति आपके हस्ताक्षर करा के अंकित करेगा। परीक्षा हॉल में अपनी जगह बैठने पर या परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व कृपया यह सुनिश्चित कर ले कि कंप्यूटर सही ढंग से कार्य कर रहा है या नहीं, कीबोर्ड और माउस पूर्ण रूप से कार्य कर रहे हैं। यदि इसमें किसी प्रकार की दिक्कत हो तो परीक्षा शुरू होने से पूर्व आपके जो इन्विजिलेटर होता है उसको सूचित करें, नहीं तो किसी प्रकार की समस्या होने पर आप स्वयं उसके लिए जिम्मेदार होंगे। नंबर 7, परीक्षा शुरू होने से पहले अभ्यर्थी स्क्रीन पर दिए गए दिशा निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़े और उसमें आवश्यक सूचनाओं की प्रविष्टि कंप्यूटर पर ध्यान से करें। दोस्तों, नंबर 8, टंकण गति परीक्षा हेतु विशेष रूप से बनाए गए सॉफ्टवेयर पर उपयोग किया जाएगा। नंबर 9, यदि किसी कारण से सॉफ्टवेयर में समस्या आ रही है तो आप इन्विजिलेटर को तुरंत प्रभाव से सूचित करें। नंबर 10, कंप्यूटर पर टंकण गति परीक्षा से पूर्व व परीक्षा समय में सॉफ्टवेयर के अतिरिक्त किसी अन्य सॉफ्टवेयर को नहीं खोलें, अन्यथा इसमें होने वाली समस्या के लिए आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। नंबर 11, सूचना सहायक टंकण गति परीक्षा के अंतर्गत 2 भाग में होगी, जिसका वर्गीकरण इस प्रकार है। नंबर 1, हिंदी गति परीक्षण यानी हिंदी की टाइपिंग जो 15 मिनट की होगी। इसमें दोस्तों 20 शब्द प्रति मिनट आपके सही होने चाहिए। इसी प्रकार दूसरा अंग्रेजी गति परीक्षण होगा, यानी अंग्रेजी की टाइपिंग होगी जो 15 मिनट की रहेगी। इसमें भी आपको 20 सही शब्द प्रति मिनट आपको टाइप करने होंगे। नंबर 12, आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपको पास करना होगा, दोनों की न्यूनतम गति आपको प्राप्त करनी होगी। नंबर 13, टंकण गति परीक्षा के 2 भागों में ली जाएगी, प्रत्येक भाग में आपको 15-15 मिनट का समय दिया जाएगा।
प्रथम भाग में हिंदी की गति परीक्षा और द्वितीय भाग में अंग्रेजी की टाइप टेस्ट ली जाएगी। जैसे प्रथम भाग आपका समाप्त होता है उसके 5 मिनट बाद दूसरा चालू हो जाएगा, इसलिए आप कहीं उठ के इधर उधर न जाए और सीट पे बैठे रहे और उसका 5 मिनट बाद इंतजार करें। टंकण गति परीक्षा हेतु दिशा निर्देश। इस प्रकार दोस्तों आपका कीबोर्ड होगा। कीबोर्ड में आपको इंग्लिश में लिखा हुआ रहेगा, हिंदी में कोई भी नहीं लिखा हुआ मिलेगा आपको, इसलिए इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। यह कीबोर्ड केवल एक दृष्टांत रूप है, ये इसमें डेवली फॉन्ट के अनुसार चेक कर ले। कीबोर्ड के कुछ भी की डेवली फॉन्ट के अनुसार दृष्टांत से भिन्न भी हो सकती है, यानी आपको डेवली फॉन्ट 10 में आपको टाइप करना होगा। इसमें कुछ शब्द अलग हो सकते हैं, इसका ज़्यादा अंतर होता नहीं है। जैसे आपका टाइप टेस्ट शुरू होगा तो कंप्यूटर के स्क्रीन के 2 भाग होंगे। पहले भाग में आपको पैराग्राफ लिखा हुआ दिखाई देगा और नीचे वाले भाग में आपको कीबोर्ड से टाइप करना है। ऊपर वाले हिस्से में जिस शब्द को आप टंकित कर रहे हैं वह चिन्हित होगा, यानी जिस शब्द को आप टाइप करोगे वो उस पर हाईलाइट हो जाएगा। यदि अभ्यर्थी ने किसी शब्द को गलत टंकित कर दिया है और वह उसमें सुधार करना चाहता है तो बैक स्पेस का उपयोग कर उसे तब तक सुधारा जा सकता है जब तक उसने अगले शब्द टाइप करने के लिए बैक स्पेस का प्रयोग नहीं किया है। यानी दोस्तों, यदि आप कोई शब्द टाइप कर रहे हो और वो गलत हो, उसमें कोई कैरेक्टर गलत हो गया, तो आप वापस आके उसको सही कर सकते हैं। लेकिन आप यदि एक बार बैक स्पेस दबा के दूसरा शब्द टाइप कर दिए तो फिर उसको आप सुधार नहीं कर सकते, वो आपको गलत माना जाएगा। एक बार बैक स्पेस का प्रयोग कर लिए जाने पर बैक स्पेस काम नहीं करेगा और उस पैराग्राफ में आने अगले चिन्ह जो हाईलाइट शब्द होगा उसको टंकित करना शुरू कर देना चाहिए। माउस को अभ्यर्थी किसी भी स्थिति में उपयोग नहीं कर सकेंगे, सिर्फ उस समय को छोड़कर जब अभ्यर्थी टाइप टेस्ट पूर्ण कर लिया है और अभ्यर्थी उसे सबमिट करना चाहता है। यानी आप माउस का बिल्कुल भी उपयोग नहीं कर पाओगे, यानी माउस के आपको हाथ ही नहीं लगाना है, क्योंकि दोस्तों लास्ट में आप यदि आप फाइनल सबमिट करना चाहते हो जब आपको माउस का यूज करना होगा। अभ्यर्थी की गति एवं दक्षता टंकण गति परीक्षा के दौरान सॉफ्टवेयर निरीक्षण में अंकित होती रहेगी, इसलिए अभ्यर्थी पैराग्राफ में दर्शाए गए शब्दों को उसी क्रम और रूप में टंकित करे। ऐसा नहीं करने पर सॉफ्टवेयर गलती एरर अंकित करेगा। इसलिए दोस्तों, जो पैराग्राफ में जिस क्रम में लिखा हुआ है उसी अनुसार आपको नीचे टाइप करना है। आपको एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है, कोई शब्द रह गया तो उसको बाद में जाके टाइप करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। स्क्रीन पर ऊपर दाहिनी तरफ घड़ी दिखाई देती रहेगी जो यह दर्शाएगी कि परीक्षा पूर्ण होने में कितना समय उपयोग कर लिया है और कितना शेष बचा है। यदि अभ्यर्थी ने पैराग्राफ को निर्धारित 15 मिनट की अवधि के पूर्व पूर्ण कर लिया है तो वह उसे सबमिट कर सकता है, अथवा समय पूर्ण होने पर वह ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा। किंतु परीक्षार्थी परीक्षा कक्ष परीक्षा अवधि समाप्त होने के पश्चात ही छोड़ सकेगा। अभ्यर्थी द्वारा टंकण गति या टाइप टेस्ट परीक्षण अवधि पूर्ण होने पर होम पेज पर टाइप टेस्ट कंप्लीट लिखा हुआ दिखाई देगा। अभ्यर्थी को हिंदी टंकण परीक्षा पूर्ण करने पर 5 मिनट का अंतराल दिया जाएगा। इस अवधि में स्क्रीन पर घड़ी घटता हुआ समय दिखाएगी। इसके पश्चात अंग्रेजी टंकण परीक्षा प्रारंभ हो जाएगी। इस प्रकार आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में 2 पैराग्राफ में टाइप करनी है। मूल्यांकन हेतु दिशा निर्देश। नंबर 1, अभ्यर्थी द्वारा टंकित किए गए शब्द गति सॉफ्टवेयर द्वारा जांची जाएगी। नंबर 2, अभ्यर्थी को चिन्हित शब्द में दर्शाए गए अनुसार ही क्रम में कंप्यूटर स्क्रीन के नीचे वाले आधे हिस्से में टंकित करना होगा। प्रदर्शित पैराग्राफ में चिन्हित शब्द को नीचे टंकित करना है। यदि कोई शब्द अशुद्ध, शुद्ध रूप से 2 बार या 2 से अधिक बार टंकित कर दिया है तो वह त्रुटि मानी जाएगी। अतः आप चिन्हित शब्द को देखकर उसी टंकित करें। चिन्हित शब्द के अनुसार टंकित न करने पर आप द्वारा टंकित शुद्ध शब्द भी त्रुटि माना जाएगा। जैसे राम फल खा रहा था, इसमें फल शब्द चिन्हित है तो आप वहीं टंकित करें। एक बार आपने बैक स्पेस दबा दिया तो अगला शब्द खा चिन्हित हो जाएगा, तो आप खा शब्द टंकित करना है। यदि इस समय आप फल शब्द टंकित होने से रह गया तो उसे छोड़ दे। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो वह त्रुटि मानी जाएगी।
ये ध्यान रखना है कि अभ्यर्थी चिन्हित शब्द के क्रम में ही टंकित करे। ऐसा नहीं करने पर शुद्ध शब्द भी सॉफ्टवेयर द्वारा त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। इस चीज़ का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। नंबर 3, टाइप मॉड्यूल में दर्शाए गए शब्दों में परिवर्तन, स्थान परिवर्तन गलत एरर माना जाएगा। अतः आप जिस क्रम में लिखा हुआ उसी क्रम में आपको टाइप करना है। अभ्यर्थी को चिन्हित शब्द को ध्यानपूर्वक देखकर समान शब्द टंकित करना है। यदि अभ्यर्थी उसे उसी क्रम में टंकित नहीं करता है तो सॉफ्टवेयर उसे गलत एरर माना जाएगा। नंबर 5, टंकण गति परीक्षा हेतु किसी प्रकार का कोई अंक नहीं दिया जाएगा। केवल यह सही शब्दों की गणना की जाएगी। सही शब्दों की गणना कर न्यूनतम अंक निर्धारित और औसत टंकण गति के अनुसार अभ्यर्थी को उत्तीर्ण व अनुत्तीर्ण घोषित किया जाएगा। इसलिए आप आराम से टाइप करें, क्योंकि इसमें किसी प्रकार के अंक दे ही नहीं है। आपको केवल टाइप टेस्ट पास करना है। उसकी स्पीड नॉर्मल है 20 शब्द प्रति मिनट। नंबर 6, सही शब्द का अभिप्राय ऐसे शब्द से हैं जो शब्द दिए गए शब्द के अनुसार टंकित किया गया है और मूल्यांकन हेतु दिए गए मानकों के अनुरूप है। शब्द का अभिप्राय एक या एक से अधिक अक्षर, मात्राओं, विराम चिन्हों के ऐसे समूह से हैं जिसके पहले और बाद में खाली जगह या स्पेस दिया गया हो। नंबर 7, टंकण गति परीक्षण के दौरान मात्राओं एक से अधिक बार दबने से शब्द त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। यद्यपि मात्राओं में के एक या एक से अधिक बार दबने से शब्द सही रूप से दिखाई दे सकता है, किंतु टंकण में मूल्यांकन हेतु शब्द त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। नंबर 8, हिंदी टंकण के दौरान किसी भी अक्षर या मात्रा को दबाने में अल्टर की का प्रयोग नहीं करना। आपको अल्ट की का बिल्कुल भी कहीं पे उपयोग नहीं करना है। अभ्यर्थी द्वारा अल्ट की के प्रयोग से टंकित किए गए सभी अक्षर व शब्द त्रुटिपूर्ण माने जाएंगे। इसलिए आपको अल्ट की का बिल्कुल भी उपयोग नहीं करना है। नंबर 9, हिंदी वर्णमाला के निम्न अक्षरों को छोड़कर समस्त अक्षर यदि आधा अक्षर, खड़ी पाई जैसे के संयोजन से टंकित किए जाते हैं, ऐसे अक्षर संबंधित शब्दों को त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। इस प्रकार कीबोर्ड पर एक की स्ट्रोक के बनने वाले पूर्ण अक्षर जैसे मैं को सही माना जाएगा। नंबर 10, अंग्रेजी टंकण गति परीक्षण केस सेंसिटिव होगा, अर्थात केवल कैपिटल लेटर स्थान पर कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर के स्थान पर स्मॉल लेटर ही प्रयोग करना होगा, नहीं तो सब त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। ये एक नमूना है टाइप टेस्ट का। इस प्रकार आपकी टाइप टेस्ट होगी। सॉफ्टवेयर के उपयोग हेतु दिशा निर्देश, इस चीज़ का आपको दोस्तों विशेष रूप से ध्यान रखना है। नंबर 11, टंकण गति परीक्षण में सर्वप्रथम आपको उपलब्ध कराए गए कंप्यूटर पर निम्न दृश्य दिखाई देगा। इस प्रकार का आपका कंप्यूटर पर स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पे आपको बहुत ही सावधानी से आपके सबसे पहले रोल नंबर भरने हैं, उसके बाद आपकी जन्म तिथि अंकित करनी है, इसके बाद लॉगिन करना है। नंबर 12, सॉफ्टवेयर लॉगिन हेतु रोल नंबर का प्रयोग करना है। रोल नंबर आपके प्रवेश पत्र पर अंकित है और पासवर्ड की सूचना परीक्षा कक्ष में आपको दी जाएगी। पासवर्ड डालने के बाद स्टार्ट एग्जाम दबाने पर आपको निम्न स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पे आप चेक कर ले कैंडिडेट की प्रोफाइल, यानी आपका रोल नंबर, नाम और भी जो भी विवरण है उसको अच्छी तरह चेक करें। उसके बाद ही आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। नंबर 13, टंकण गति परीक्षण सॉफ्टवेयर स्वतः टंकित किए गए शब्दों को सेव करता रहेगा। इसमें आपको सेव बटन या Ctrl+S दबाने की जरूरत नहीं है। नंबर 14, अंग्रेजी टाइप के लिए कुरियन न्यू फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। हिंदी टाइपिंग के लिए आपको डेवली 10 फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। टंकण गति परीक्षण हेतु अभ्यर्थी को दोनों भाषाओं में प्रश्न पत्र में टंकित हेतु पैराग्राफ दिया जाएगा। नंबर 16, टंकित गति परीक्षण शुरू होने के बाद निर्धारित समय पूर्ण होने पर सॉफ्टवेयर स्वतः ही रुक जाएगा। नंबर 17, आप द्वारा टंकित किए गए परीक्षण हेतु कार्य पूर्ण कर लेने और सबमिट बटन दबाया जाना है। जब आप सबमिट बटन दबाएंगे तो कंप्यूटर पर पुनः फाइनल सबमिट हेतु आपकी सहमति मांगी जाएगी। उक्त स्क्रीन पर आप द्वारा यस करने पर टाइपिंग टेस्ट फाइनल सबमिट हो जाएगा। नंबर 18,
टंकण गति परीक्षण के दौरान किसी भी प्रकार की तकनीकी समस्या आने पर आप इन्विजिलेटर को तुरंत प्रभाव से सूचित करें। धन्यवाद दोस्तों। सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के टाइप टेस्ट से संबंधित महत्वपूर्ण दिशा निर्देश इस प्रकार थे और नवीनतम दिशा निर्देश भी अति शीघ्र ही जारी हो जाएंगे। जब तक आप दोस्तों इन दिशा निर्देशों को ध्यान में रखते हुए टाइप टेस्ट की तैयारी करें। सूचना सहायक व अन्य भर्ती परीक्षा के संबंध में नवीनतम व ताज़ा अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले और बेल आइकन को दबा के रखें जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। जय हिंद, जय भारत।